या आकाश, मैं यहाँ पहुंच गई हूँ प्लेटफॉर्म पर। तुम जल्दी से जल्दी यहाँ आ जाओ। रीना, आज ही जाना जरूरी था क्या? और ट्रेन पकड़नी भी थी, तो ऐसी अजीब जगह से। तुम्हें मालूम था ना कि मुझे यहाँ से जल्दी भागना है। हाँ, वो एक्चुअली मैं तुम्हें बताया था ना सब कुछ। ये बड़ा ही अजीब सा स्टेशन है, ऊपर से नाम भी बहुत ही अजीब, ब्लारा जंक्शन। रीना, ये तुम्हारा ब्लारा जंक्शन आखिर है कहाँ पर? पिछले 2 घंटे से सड़क पे चक्कर काट रहा हूँ, लेकिन ये ब्लारा जंक्शन है कि मिलता ही नहीं है। अरे आज तक नाम नहीं सुना मैंने स्टेशन का कभी। और मेरी छोड़ो, टैक्सी ड्राइवर तक ने नहीं सुना। 25 साल से इस शहर में टैक्सी चला रहा हूँ साहब, आज तक किसी भी पैसेंजर को ब्लारा जंक्शन का नाम लेते हुए नहीं सुना है। वो वहां पे पहुंच भी गई है। आपने भी तो 10 आदमियों से पूछा था ना साहब, किसी को भी नहीं पता ये ब्लारा जंक्शन है क्या चीज। अगर ब्लारा जंक्शन नाम की कोई चीज है ही नहीं, तो रीना इस वक्त कहां पर है? यहाँ पे लोग भी पुराने कपड़े पहन के खड़े हुए हैं। 1970 में अमिताभ बच्चन की फिल्मों में पहनते थे ना, वैसे ही। 1970 के कपड़े? रीना, तुम एग्जैक्टली हो कहां पर इस वक्त? एक सेकेंड। आकाश, तुम मुसीबत में मुझे अकेले छोड़ने वाले हो? तुम जिंदगी भर साथ रहने का वादा करते थे, और ये क्या कर रही हो? हेलो रीना! हेलो रीना! रुक जाइए, नहीं। हेलो रीना! रुक जाइए, नहीं। हेलो रीना! हेलो रीना!